Good morning, students. I am Ashutosh, and you are welcome to my online classes of LSRW of English Part 4. बच्चों, अभी तक हमने Part 1 Sound of A, Part 2 Sound of A, Part 3 Sound of E and Sound of double E, means Sound of E अभी तक हमने सीखा। आज भी आपका साउंड ऑफ ई है, उसमें कैसी ध्वनि आती है वो हम देखें। जो पार्ट 3 की ध्वनि थी ई की, वो आ रही थी आपकी ई, मतलब बड़ा ई की मात्रा। आज जो है ई रहने से वो ए की आवाज़ आती है। तो चलिए आज देखते हैं ई से रिलेटेड जो भी इंग्लिश में राइमिंग वर्ड्स हैं। देखो बच्चों, साउंड ऑफ ई, दिस इज पीटी, इसको पढ़ेंगे पेट। प पर ए की मात्रा है, पेट में पालतू। ये है आपका नेट में जाल। ये आपका है नेटवर्क में सूचनाओं का जाल। ये है जेट वो विमान होता है, जेट विमान। सेट मीन्स समुच्चय। लेट मीन्स अनुमति देना। गेट मतलब अब तक। मेट मतलब मिला। गेट मतलब पाना। लेड मीन्स नेतृत्व करना। जेड सुरक्षा होती है। रेड मीन्स लाल होती है। बेड मीन्स बिछावन। बेट मीन्स शर्त, वो हारने जीतने की जो शर्त लगती है उसको बेट बोलते हैं। शेड मतलब बहाना। वेड मीन्स शादी विवाह। वेट मतलब भीगना या भीगा हुआ। टेल मीन्स कहना। बेल मीन्स घंटी बजना। हेल मीन्स नरक, स्वर्ग का जो उल्टा होता है वो नरक। तो बच्चों आप देखें कि सारे शब्दों में जो आवाज़ आ रही है वो ए की मात्रा की आवाज़ आ रही है। एक बार फिर से मैं दोहरा देता हूँ। पेट, नेट, नेटवर्क, जेट, सेट, लेट, केट, मेट, गेट, लेड, जेड, रेड, बेट, शेड, वेट, टेल, बेल, हेल। तो बच्चों ये थी साउंड ऑफ ई। अगली कक्षा के अगले वीडियो में हम जानेंगे साउंड ऑफ आई। आप भी जब बुक्स पढ़ेंगे या कोई इंग्लिश की बुक देखेंगे तो आप उसमें खोजना कि साउंड ऑफ आई किस तरह की आती है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू बच्चों।